हरजत निजामुद्दीन से चलकर खजुराहो जंक्शन को जाने वाली 22 या 470 खजुराहो वंदे भारत एक्सप्रेस। और इधर दोस्तों मौसम भी आप देख सकते हो, क्या ही खूबसूरत हो चुका है दोस्तों। और सामने से आ रही है हरजत निजामुद्दीन से चलती है खजुराहो जंक्शन के लिए खजुराहो वंदे भारत एक्सप्रेस। भाई आप लोगों के 100 से भी ज़्यादा कमेंट आए थे कि सनी भाई खजुराहो वंदे भारत एक्सप्रेस की क्रॉसिंग कराओ। तो दोस्तों सामने से आ रही है लगातार हॉकिंग के साथ भाई साहब 130 की रफ्तार में मैं बोल रहा हूँ, पर इससे ज़्यादा हो गई। ताबड़तोड़ एक्शन में आ रही है दोस्तों खजुराहो वंदे भारत एक्सप्रेस। भाई साहब क्या ही रफ्तार से गई है खजुराहो वंदे भारत एक्सप्रेस।